Hello guys, welcome to MentorSpace. My name is Deepak and I welcome you all to a very important session in which we are going to cover the important chapter from your ESI syllabus. Now this lecture will be important for your upcoming RBI grade B as well as NABARD grade examination. Okay, dosto. So in today's video, we are going to cover a very important topic from your ESI syllabus, that is deficit. Okay, this particular topic is related to your budget, union budget topics that we have covered in our last video. Okay, in union budget topics, we have discussed that what are the different types of budgets like revenue budget, capital budget, and their subtypes. We have discussed all those types in a detail. So in today's video, we are going to discuss that what is a deficit, what are different types of deficit, and other important information related to your examination. Okay, chaliye dosto shuru karte hain. So guys, if you have not subscribed to our YouTube channel yet, I'll kindly subscribe to our YouTube channel also to receive important information related to your regulatory bodies examination or content related to your regulatory body examination. You can always subscribe to our Telegram channel, link for which is in description of this video. Okay, chaliye dosto. Now what are the different types of deficit? Now before starting, what is deficit, what are the different types of deficit, let us discuss that what is deficit. Deficit means if we are spending more, if expenditure is more than revenue, that it is known as deficit. ठीक है, deficit का मतलब दोस्तों क्या हुआ कि जैसे आपका जैसे आपका deficit का मतलब ये हुआ कि अगर आपकी revenue से ज्यादा आपका expenditure हो रहा है, when expenditure is more than revenue, then it is known as a deficit. Now what are the different types of deficit, let us discuss. So on the basis of financing, deficit is of two types, that is budget deficit and monetized deficit. And on the basis of types of transaction, it is of four types. ठीक है, like fiscal deficit, primary deficit, revenue deficit, and effective revenue deficits. These revenue deficit and effective revenue deficits are somewhat interconnected. ठीक है, now talking about the fiscal deficit is again of two types, that is gross fiscal deficit and net fiscal deficit. And primary deficit is of two types, that is gross primary deficit and net primary deficit. See guys, all these deficits are somewhat kind of formulas. ठीक है, ये सब जो दोस्तों है ना, ये formulas है, और questions जो आपका आपके सामने आएगा, that might be in the form of any numerical. ठीक है, based on these formulas, और आपसे examiner formula भी पूछ सकता है in the terms of statement, और directly formula भी पूछा जा सकता है आपसे. ठीक है, so let's discuss that what are the different types of deficit. So first is revenue deficit. ठीक है दोस्तों, रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है? तो रेवेन्यू डेफिसिट का मतलब ये है कि जब आपके टोटल रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स आर मोर देन टोटल रेवेन्यू रिसीप्ट्स, देन इट इज द रेवेन्यू डेफिसिट. वी हैव डिस्कस्ड दैट व्हाट इज डेफिसिट, व्हेन एक्सपेंडिचर आर मोर देन रेवेन्यू. व्हेन रेवेन्यूज आर कनेक्टेड विद दैट, देन रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स आर मोर देन रेवेन्यू रिसीप्ट्स. ठीक है, सो एक्सपेंडिचर्स आर मोर देन रिसीप्ट्स. ठीक है, आपकी कमाई जो है वो कम हो रही है और आपके एक्सपेंडिचर, आपकी स्पेंडिंग ज्यादा है. क्लियर है दोस्तों? तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स जब ज्यादा होते हैं रेवेन्यू रिसीप्ट से, देन इट इज ए काइंड ऑफ रेवेन्यू डेफिसिट. ठीक है, चलिए, अब ये जो टर्मिनोलॉजी थी ना दोस्तों, ये 1997 और 1998 से यूज की जा रही है इन और यूनियन बजट. ठीक है, और इन और नेशनल इकोनॉमी. ठीक है, सो व्हेन the revenue deficit refers to excess of government's revenue expenditure over revenue receipts. So revenue receipts se jab revenue expenditure zyada ho government ka, then it is revenue deficit. Clear hai dosto? Chaliye, ab formula kya bana iska? Formula yahi hai jo aapke statement mein mentioned tha, revenue deficit is equal to revenue expenditure minus revenue receipts. Clear hai dosto? Questions aapka revenue deficit se right, could be based on this particular formula, could be a case based study, ठीक है, could be a numerical also. ठीक है, so can remember this, the formula of revenue deficit is this. I have told you the trick to remember this formula. Clear? चलिए, now what is effective revenue deficits? So effective revenue deficit का मतलब दोस्तों क्या है, revenue deficit है but उसमें एक effective जो word है वो क्यों जोड़ा गया. देखिए दोस्तों, यूनियन बजट 2011 और 2012 में क्या हुआ था, एक नई मेथोडोलॉजी को इंट्रोड्यूस किया गया था टू कैप्चर द इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट, व्हिच एक्सक्लूड्स दोज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स इन द फॉर्म ऑफ ग्रांट्स फॉर क्रिएशन ऑफ कैपिटल एसेट्स. सो रेवेन्यू डेफिसिट से जब हम
ग्रांट्स फॉर क्रिएशन ऑफ कैपिटल एसेट्स को माइनस कर देंगे तो जो हमारा वैल्यू निकलेगी उसको इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट बोला जाएगा। अब हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि ग्रांट्स फॉर क्रिएशन ऑफ कैपिटल एसेट्स क्या होता है। पहले उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ, देन वी विल टेक टेक द एग्जांपल्स। तो ग्रांट्स फॉर क्रिएशन ऑफ कैपिटल एसेट्स एज ए कंसेप्ट वॉज इंट्रोड्यूस इन फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड बजट मैनेजमेंट एक्ट 2000। सो FRBM एक्ट 2003 में इस टर्म को यूज किया गया था, ठीक है, इसको इंट्रोड्यूस किया था, दैट इज ग्रांट्स फॉर क्रिएशन ऑफ कैपिटल एसेट, ठीक है। और इसमें जब अमेंडमेंट हुआ था 2012 का, तब इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। क्लियर है दोस्तों? नाउ दिस एक्ट डिफाइंस दिस टर्म एज ग्रांट्स इन एड बाय गिवन बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट टू स्टेट गवर्नमेंट्स, ऑटोनोमस बॉडीज, लोकल बॉडीज और अदर स्कीम इंप्लीमेंटिंग एजेंसीज फॉर क्रिएशन ऑफ कैपिटल एसेट्स व्हिच आर ओन्ड बाय दीज एंटिटीज। मतलब क्या है इसका? जो भी ग्रांट्स सेंट्रल गवर्नमेंट कैपिटल एसेट के क्रिएशन के लिए स्टेट गवर्नमेंट को, ऑटोनोमस बॉडीज को, लोकल बॉडीज को और अदर स्कीम इंप्लीमेंटिंग एजेंसीज को प्रोवाइड करती है, जो भी ग्रांट फॉर क्रिएशन ऑफ कैपिटल एसेट, देन इट इज नोन एज ग्रांट्स फॉर क्रिएशन ऑफ कैपिटल एसेट। क्लियर है दोस्तों? तो नाम में ही ऑलरेडी मेंशनड है, इसको देता कौन है, दैट यू हैव टू रिमेंबर कि ग्रांट्स ये कैपिटल सेंट्रल गवर्नमेंट जो है प्रोवाइड करती है डिफरेंट एंटिटीज को, और जब ये एसेट डेवलप करती है दीज एंटिटीज, देन दीज एंटिटीज लाइक स्टेट गवर्नमेंट और लोकल बॉडीज आर द ओनर ऑफ दोज एसेट्स, ठीक है। नाउ अब जो है इसको माइनस क्यों किया जा रहा है रेवेन्यू डेफिसिट से या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर से? बिकॉज ये जो एसेट्स बनाए जाते हैं दोस्तों, ये लॉन्ग टर्म एसेट्स होते हैं, इससे गवर्नमेंट की कुछ ना कुछ इनकम होती है या एक वेलफेयर के तौर पे इनको डेवलप किया जाता है। क्लियर है? समझ में आया सबको? ठीक है, तो जब हम रेवेन्यू डेफिसिट से कैपिटल एसेट क्रिएटिंग रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को माइनस करेंगे, जो भी एक्सपेंडिचर दैट इज बीइंग क्रिएटेड दैट इज बीइंग डन फॉर क्रिएटिंग द कैपिटल एसेट, अगर हम उसको माइनस करेंगे रेवेन्यू डेफिसिट से, ठीक है, तो जो हमारे पास नंबर आ रहा है, जो हमारे पास वैल्यू आ रही है, दैट इज इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट। क्लियर है? चलिए, अब इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट इज अ डिफरेंस बिटवीन रेवेन्यू डेफिसिट एंड ग्रांट्स फॉर क्रिएशन ऑफ कैपिटल एसेट्स। क्लियर है दोस्तों? चलिए अब फिस्कल डेफिसिट की बात कर लें। तो फिस्कल डेफिसिट दोस्तों क्या है? व्हेन बैलेंस ऑफ गवर्नमेंट्स टोटल रिसीप्ट्स, ठीक है, और टोटल एक्सपेंडिचर, जब गवर्नमेंट का टोटल एक्सपेंडिचर दोस्तों हमने लास्ट लेक्चर में क्या पढ़ा था, टोटल एक्सपेंडिचर जब इन दोनों का डिफरेंस लिया जाए, टोटल एक्सपेंडिचर और टोटल रिसिप्ट का, तो जो वैल्यू हमारे पास आती है उसको फिस्कल डेफिसिट बोला जाता है, ठीक है। अब इसमें एक्सपेंडिचर आपका ज्यादा होना चाहिए, रिसिप्ट आपकी ज्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये जो वैल्यू है इसमें एक्सपेंडिचर आपका ज्यादा होना चाहिए, मतलब टोटल एक्सपेंडिचर आपका ज्यादा हो रहा है टोटल रिसिप्ट से, ठीक है, देन दिस इज द केस ऑफ फिस्कल डेफिसिट। अब टोटल एक्सपेंडिचर कौन कौन से होंगे दोस्तों? टोटल एक्सपेंडिचर होंगे हमारे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर प्लस कैपिटल एक्सपेंडिचर, और रेवेन्यू रिसिप्ट पर कैपिटल रिसिप्ट जो होंगे वो हमारी होंगी टोटल रिसिप्ट। जब हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर को माइनस करेंगे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर से, देन दिस इज नोन एज द केस ऑफ फिस्कल डेफिसिट। क्लियर है दोस्तों? चलिए, नाउ दिस टर्म वॉज अगेन बींग यूज सिंस 1997-98। क्लियर है? नाउ फिस्कल डेफिसिट का फॉर्मूला क्या होगा? टोटल एक्सपेंडिचर माइनस टोटल रिसिप्ट। क्लियर है? अब ग्रोस फिस्कल डेफिसिट की दोस्तों जब हम बात करते हैं, तो ग्रोस फिस्कल डेफिसिट इज अ डिफरेंस बिटवीन गवर्नमेंट्स टोटल एक्सपेंडिचर एंड इट्स टोटल रिसिप्ट एक्सक्लूडिंग बोरोइंग। मतलब फिस्कल डेफिसिट से जब हम बोरोइंग को माइनस करेंगे, जो भी हमारा फिस्कल डेफिसिट आ रहा है एक्सक्लूडिंग है, मतलब बोरोइंग को हटाना है हमें, ठीक है। जैसे अब मैं आपको बताता हूँ कैसे बोरोइंग को कैसे हटाना है। जैसे टोटल रिसिप्ट क्या आती है? टोटल रिसिप्ट इज इक्वल टू कैपिटल रिसिप्ट प्लस रेवेन्यू रिसिप्ट, ठीक है। तो रेवेन्यू रिसिप्ट तो हमने यहाँ पे मेंशन कर दी। कैपिटल रिसिप्ट दोस्तों क्या होती है? हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था नॉन डेट क्रिएटिंग कैपिटल रिसिप्ट और डेट क्रिएटिंग कैपिटल रिसिप्ट, दो टाइप की रिसिप्ट होती है। अब ये जो डेट क्रिएटिंग कैपिटल रिसिप्ट होती है ना, एक्चुअली यही दोस्तों बोरोइंग होती है। बोरोइंग करके जब हम कैपिटल रिसिप्ट जो हमारी होती है थ्रू बोरोइंग, दैट इज नोन एज द डेट क्रिएटिंग कैपिटल रिसिप्ट, मतलब जिसका हमें इंटरेस्ट प्रोवाइड करना पड़ता है, ठीक है। नॉन डेट क्रिएटिंग कैपिटल रिसिप्ट कौन सी होगी दोस्तों? डू लेट मी इन द कमेंट सेक्शन, हमने लास्ट लेक्चर में डिटेल में पढ़ा इसको, ठीक है। तो जब टोटल रिसिप्ट हमारी क्या होगी, जब हम
हम जब ग्रोस फिस्कल डेफिसिट दोस्तों निकालते हैं तो ग्रोस फिस्कल डेफिसिट हमारा क्या हो गया, ग्रोस फिस्कल डेफिसिट इज इक्वल टू टोटल एक्सपेंडिचर, ठीक है, माइनस कैपिटल एक्सपेंडिचर एक्सक्लूडिंग एक्सक्लूडिंग बोरोइंग, ठीक है, ये फॉर्मूला निकला हमारा एक्सक्लूडिंग बोरोइंग। तो यहां पे टोटल एक्सपेंडिचर मेंशनड है माइनस टोटल रिसिप्ट्स, ठीक है, विच इज एक्सक्लूडिंग ऑफ बोरोइंग। तो इसको हटा के हमारे पास क्या बचा, हमारे पास बचा रेवेन्यू रिसिप्ट माइनस प्लस नॉन डेट क्रिएटिंग कैपिटल रिसिप्ट, ठीक है। तो दैट इज द फॉर्मूला ऑफ ग्रोस फिस्कल डेफिसिट। ग्रोस फिस्कल डेफिसिट का फॉर्मूला क्या हुआ, टोटल एक्सपेंडिचर माइनस रेवेन्यू रिसिप्ट माइनस नॉन डेट क्रिएटिंग कैपिटल रिसिप्ट, क्लियर दोस्तों। व्हाई वी हैव नॉट एडेड डेट क्रिएटिंग कैपिटल रिसिप्ट, बिकॉज इट इज टाइप ऑफ बोरोइंग, ये बोरोइंग होती है, और बोरोइंग को जब हम एक्सक्लूड करते हैं देन फ्रॉम दिस फॉर्मूला ऑफ फिस्कल डेफिसिट देन दिस इज नोन एज क्या, कि दिस इज ग्रोस फिस्कल डेफिसिट, क्लियर है। चलिए अब बात कर लें दोस्तों रिलेशन बिटवीन ग्रोस फिस्कल डेफिसिट और रेवेन्यू डेफिसिट के अंदर जो रिलेशन है हम उसको डिस्कस कर लेते हैं, उसका फॉर्मूला डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, दैट इज ग्रोस फिस्कल डेफिसिट इज इक्वल टू रेवेन्यू डेफिसिट प्लस कैपिटल एक्सपेंडिचर माइनस नॉन डेट क्रिएटिंग कैपिटल एक्सपेंडिचर। ये कहां से आया आपका, ये कहां से आया वो बता दूंगा दोस्तों। अब टोटल एक्सपेंडिचर का मतलब क्या होता है दोस्तों, टोटल एक्सपेंडिचर इज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर प्लस कैपिटल एक्सपेंडिचर, और माइनस में रेवेन्यू रिसिप्ट माइनस नॉन डेट क्रिएटिंग कैपिटल रिसिप्ट, ठीक है। अब जब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और जब हम रेवेन्यू रिसिप्ट को एक साथ लेंगे दोस्तों, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर माइनस रेवेन्यू रिसिप्ट करेंगे तो दोस्तों क्या होता है, ठीक है, देन इट इज नोन एज रेवेन्यू डेफिसिट। मैंने शुरू शुरू में यही पढ़ा था कि रेवेन्यू डेफिसिट का फॉर्मूला क्या है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर माइनस रेवेन्यू रिसिप्ट। तो यहां पे रेवेन्यू डेफिसिट आ गया प्लस इन दोनों का आ गया रेवेन्यू डेफिसिट प्लस कैपिटल एक्सपेंडिचर माइनस नॉन डेट क्रिएटिंग कैपिटल रिसिप्ट। सो दिस इज द रिलेशन बिटवीन ग्रोस फिस्कल डेफिसिट और रेवेन्यू डेफिसिट। तो आपको याद हुआ, थोड़ा सा याद करने वाले फॉर्मूले हैं, फॉर्मूलाज को आपको थोड़ा सा याद करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको फिस्कल डेफिसिट पता है, ठीक है, आपको रेवेन्यू डेफिसिट पता है, देन यू कैन इजिली क्रिएट दिस फॉर्मूला, बट कुछ चीजें आपको याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है। अब नेट फिस्कल डेफिसिट की दोस्तों बात करें तो नेट फिस्कल डेफिसिट कैन बी अराइव्ड एट बाय डिडक्टिंग द नेट डोमेस्टिक लैंडिंग फ्रॉम ग्रोस फिस्कल डेफिसिट। सो ग्रोस फिस्कल डेफिसिट से जब हम दोस्तों नेट डोमेस्टिक लैंडिंग को माइनस करेंगे तो नेट फिस्कल डेफिसिट हमारा निकल आएगा। चलिए प्राइमरी डेफिसिट की बात करें तो दोस्तों प्राइमरी डेफिसिट इज फिस्कल डेफिसिट माइनस इंटरेस्ट पेमेंट। तो गवर्नमेंट जो लोन्स लेती है उसका इंटरेस्ट भी उसको पेमेंट करना पड़ता है, तो जब हम उस इंटरेस्ट पेमेंट को फिस्कल डेफिसिट से माइनस करेंगे तो हमारा फॉर्मूला जो निकल के आएगा दोस्तों दैट इज प्राइमरी डेफिसिट, क्लियर है। चलिए अब द गोल क्या है ग्रोस प्राइमरी डेफिसिट को मेजर करने का, प्राइमरी डेफिसिट के बाद ग्रोस प्राइमरी डेफिसिट आता है कि फिस्कल जो इम्बैलेंसेस हैं कंट्री के अंदर प्रेजेंटली उनको मेजर किया जाए, उनको देखा जाएगा कि कितने फिस्कल इम्बैलेंसेस जो है कंट्रीज में चल रहे हैं, अकॉर्डिंगली जो है प्रोग्राम्स हैं इनिशिएटिव्स हैं टैक्सेस हैं सब्सिडीज हैं स्पेंडिंग्स हैं एटसेट्रा एटसेट्रा प्लान हो सके, क्लियर है। नाउ नेट इंटरेस्ट लाइबिलिटीज कंसिस्ट ऑफ इंटरेस्ट पेमेंट्स माइनस इंटरेस्ट रिसिप्ट। सो जितनी इंटरेस्ट की पेमेंट कर रहे हैं और जितनी इंटरेस्ट की पेमेंट इंटरेस्ट रिसिप्ट हमारे पास आ रही हैं दैट इज द डिफरेंस बिटवीन दीज टू इज नेट इंटरेस्ट लाइबिलिटीज, ठीक है। अब जब हम दोस्तों ग्रोस प्राइमरी डेफिसिट की बात करें तो ग्रोस प्राइमरी डेफिसिट इज इक्वल टू ग्रोस फिस्कल डेफिसिट, ठीक है, माइनस नेट इंटरेस्ट लाइबिलिटीज, क्लियर है। थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा दोस्तों, इसका कोई फॉर्मूला नहीं है, कोई इसका एग्जाम्पल नहीं हो सकता, ठीक है, आपको याद रखना पड़ेगा। नेट प्राइमरी डेफिसिट का दोस्तों फॉर्मूला क्या है, नेट प्राइमरी डेफिसिट इज इक्वल टू ग्रोस प्राइमरी डेफिसिट माइनस नेट डोमेस्टिक लैंडिंग, ठीक है। नेट प्राइमरी डेफिसिट इज इक्वल टू क्या हो गया, नेट प्राइमरी डेफिसिट इज इक्वल टू ग्रोस प्राइमरी डेफिसिट माइनस नेट डोमेस्टिक लैंडिंग। सो कंट्री के अंदर कितनी लैंडिंग गवर्नमेंट ने की है टू डिफरेंट एंटिटीज लाइक बैंक्स लाइक कॉरपोरेट हाउसेस एटसेट्रा एटसेट्रा, तो उस डोमेस्टिक लैंडिंग को माइनस करते हैं जब हम ग्रोस प्राइमरी डेफिसिट से, देन इट इज नेट प्राइमरी डेफिसिट, क्लियर है दोस्तों। चलिए कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं रिलेटेड टू बजट, दैट इज ट्रेडिशनल बजट डेफिसिट क्या होता है। तो बजट डेफिसिट पहली बात तो ये बजट डेफिसिट की मतलब बजट एक्सपेंडिचर इज मोर देन बजट रेवेन्यू बजट रिसिप्ट। जब इनका डिफरेंस देखते हैं तो बजट डेफिसिट हमें पता चलता है कि वो पॉजिटिव में है या नेगेटिव है। देन अब इसको फाइनेंस कैसे करते हैं, देन
इट इज द गवर्नमेंट डेफिसिट विच इज फाइनेंस थ्रू शॉर्ट टर्म बोरिंग्स। सो शॉर्ट टर्म बोरिंग्स के थ्रू बजट डेफिसिट को जो है फाइनेंस किया जाता है, और ये जो शॉर्ट टर्म बोरिंग्स होती है वो गवर्नमेंट जो है वो या तो आरबीआई से ले लेती है या अदर सोर्सेज से ले लेती है। ठीक है, मोनेटाइज डेफिसिट दोस्तों क्या होता है, एक दूसरा टाइप है मोनेटाइज डेफिसिट, दैट इज नेट रिजर्व बैंक क्रेडिट टू गवर्नमेंट, जहां पे गवर्नमेंट को जो है बोरोइंग शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म के लिए चाहिए, और ये जो बोरोइंग है सोलली आरबीआई प्रोवाइड कर रहा है, अदर सोर्सेज प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं, सिर्फ आरबीआई प्रोवाइड कर रहा है, एंड इट इज नोन एज मोनेटाइज डेफिसिट। ठीक है, अब ये मोनेटाइज डेफिसिट जो हो सकता है, सम ऑफ नेट इश्यूएंस ऑफ शॉर्ट टर्म ट्रेजरी बिल, डेटेड सिक्योरिटी, रुपी कॉइन्स विच आर हेल्ड एक्सक्लूसिवली बाई रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। सो डिफरेंट टाइप्स से जो है आरबीआई गवर्नमेंट को पैसे जो है प्रोवाइड करती है मोनेटाइज डेफिसिट को कंप्लीट करने के लिए। क्लियर दोस्तों? सो दीज आर द इंपॉर्टेंट टू इन्फॉर्मेशन रिलेटेड टू योर बजट। ठीक है, नेक्स्ट इज बट डेफिसिट फाइनेंसिंग। अब गवर्नमेंट को जो है डेफिसिट चल रहा है उसको फाइनेंस कैसे करना है, तो डिफरेंट टाइप से गवर्नमेंट जो है डेफिसिट फाइनेंसिंग करती है। ठीक है, सो द एक्ट प्रोसेस ऑफ फाइनेंसिंग और सपोर्टिंग अ डेफिसिट बजट। सो जो बजट डेफिसिट होता है उसको डिफरेंट टाइप से गवर्नमेंट फाइनेंस करती है, उसको सपोर्ट करती है, दैट इज नोन एज डेफिसिट फाइनेंस। सो कौन से टाइप से करती है, कौन से मीन से, या तो एक्सटर्नल एड्स हो, एक्सटर्नल एड्स या डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, कंट्रीज हैं, जो कंट्री को, इंडिया को सॉफ्ट लोन प्रोवाइड करें। सॉफ्ट लोन का मतलब ये होगा कि बड़े ही कम रेट पे इंटरेस्ट पे लोन प्रोवाइड करें, या फिर जो इंटरेस्ट वो दे रहे हो या तो बिल्कुल कम हो या बिल्कुल ही जीरो हो। ठीक है, तो ये होगी एक्सटर्नल एड, इसके थ्रू डेफिसिट फाइनेंसिंग कर सकती है गवर्नमेंट। दूसरा एक्सटर्नल ग्रांट, एक्सटर्नल ग्रांट का मतलब ये होगा कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जैसे फॉर एग्जाम्पल वर्ल्ड बैंक, फॉर एग्जाम्पल एडीबी दैट इज एशियन डेवलपमेंट बैंक, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आईएमएफ, फॉर एग्जाम्पल यूएनडीपी एक्सेट्रा एक्सेट्रा, जिस भी तरीके से डेफिसिट फाइनेंसिंग कर सकें, जिस भी तरीके से गवर्नमेंट को ग्रांट्स मिल सके। ग्रांट्स का मतलब ये होता है कि गवर्नमेंट को रीपे नहीं करना, ना कोई इंटरेस्ट देना है ना कोई उसको रीपेमेंट करनी है। ठीक है, उसकी मालिक जो है गवर्नमेंट होती है। एक्सटर्नल ग्रांट के थ्रू डेफिसिट फाइनेंसिंग हो सकती है, एक्सटर्नल बोरोइंग के थ्रू हो सकती है कि डिफरेंट एंटिटीज, डिफरेंट गवर्नमेंट्स के साथ, भारत वाली गवर्नमेंट्स के साथ, दैट इज फॉरेन गवर्नमेंट्स के साथ, फॉरेन ऑर्गेनाइजेशंस के साथ जो है एक्सटर्नल वहां से बोरोइंग कर लें। ठीक है, वहां से लोन ले लें शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म के लिए। फोर्थ वन इज इंटरनल बोरोइंग, कंट्री के अंदर ही बोरोइंग शुरू कर लें, जैसे बैंक्स के थ्रू, कॉरपोरेट हाउसेस के थ्रू, या किसी भी तरीके से जहां से भी इनको बोरोइंग के रूट्स बन रहे हैं तो वहां से वो ले सकती है। ठीक है, नाउ फिफ्थ वन इज प्रिंटिंग करेंसी, या फिर करंट करेंसी को जो है प्रिंट कर दे। बट करेंसी को प्रिंट करने का सबसे बड़ा नुकसान है दोस्तों इन्फ्लेशन। जब गवर्नमेंट जो है करेंसी को प्रिंट करती है, मतलब देश में जो है करेंसी जो है ज्यादा अवेलेबल है, ज्यादा अवेलेबल है लोगों के हाथ में, मतलब डिमांड ज्यादा होने वाली है, सप्लाई जो है लिमिटेड है, तो इन कंट्री में जो है इन्फ्लेशन आने वाला है। दूसरा, करेंसी प्रिंट करने से करेंसी की जो है वैल्यू भी कम हो सकती है, डी वैल्यू हो सकती है, डेप्रिसिएशन लग सकता है करेंसी के ऊपर। सो दीज आर द टू सेटबैक्स टू प्रिंटिंग करेंसीज। तो करेंसी प्रिंट करना तो गवर्नमेंट लास्ट उसकी चॉइस है। ठीक है, बाकी तो बाकी के जो एक्सटर्नल एड्स, एक्सटर्नल ग्रांट्स, ये जो तरीके हैं इनके थ्रू गवर्नमेंट जो है डेफिसिट फाइनेंसिंग करती है। चलिए अब नेक्स्ट है डेफिसिट रिडक्शन। डेफिसिट को आप रिड्यूस कैसे करें, जो डेफिसिट चल रहा है, मान लीजिए एक्सपेंडिचर ज्यादा है और रेवेन्यू कम है, या तो रेवेन्यू इंक्रीज करो, ठीक है, और जो एक्सपेंडिचर है उसको कम करो। ठीक है, इन दो तरीकों से जो है गवर्नमेंट जो है रिड्यूस करती है डेफिसिट को। ठीक है, सो गवर्नमेंट डेफिसिट कैन बी इंक्रीज बाय इंक्रीजिंग द टैक्सेस एंड रिड्यूसिंग द एक्सपेंडिचर। सो रेवेन्यू इंक्रीज करना है तो मतलब क्या करना है कि टैक्सेस को इंक्रीज करना है, और रेवेन्यू जो एक्सपेंडिचर उसको कम करना है, तो इसका मतलब है स्पेंडिंग कम करनी है। क्लियर है दोस्तों? तो इसके थ्रू क्या होता है कि डेफिसिट जो है वो गवर्नमेंट रिड्यूस कर सकती है। इसका दूसरा नाम दोस्तों है फिस्कल कंसोलिडेशन। ठीक है, फिस्कल कंसोलिडेशन भी इसको बोला जाता है। सो स्टेप्स कौन से हैं फिस्कल कंसोलिडेशन के, दैट इज रिडक्शन इन गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर थ्रू मेकिंग गवर्नमेंट एक्टिविटीज मोर एफिशिएंट थ्रू बेटर प्लानिंग ऑफ प्रोग्राम्स एंड बेटर एडमिनिस्ट्रेशन। सो गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर को या तो रिड्यूस किया जाए, दूसरा उनको मोर एफिशिएंट बनाया जाए। ठीक है, प्लानिंग जो है किसी भी प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करने के लिए उसको बेटर किया जाए, एडमिनिस्ट्रेशन है उसको भी बेटर किया जाए, टेक्नोलॉजी का यूज कर लिया जाए, ट्रांसपेरेंसी लेके आई जाए। जैसे पहले जो गवर्नमेंट सब्सिडीज प्रोवाइड करती थी बीपी फैमिलीज को, वो डिफरेंट वेज में होता था, तो बीच में जो है कट लगते रहते थे, करप्शन था, क्योंकि अब जो है वो कट जो है वो काफी कम कर दिया गया है, और सारा जो गवर्नमेंट सब्सिडीज प्रोवाइड करती है या कैश इन हैंड प्रोवाइड करती है टू द पीपीएल फैमिलीज, वो डीबीटी मोड पे ले आई है, दैट इज डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, उनके अकाउंट्स में सीधा आ जाता है।
जब गवर्नमेंट 100 रुपये रिलीज करती है तो मतलब 100 के 100 रुपये आपके बीपीएल फैमिलीज के पास आते हैं, ठीक है। तो स्पेंडिंग भी इंक्रीज कर रही है इन द वे ऑफ, और गवर्नमेंट जो है वेलफेयर के लिए भी काम कर रही है, एक्सपेंडिचर भी हो रहा है गवर्नमेंट का। दूसरा, चेंज द स्कोप ऑफ गवर्नमेंट बाय विड्रॉइंग फ्रॉम सम एरियाज। सो गवर्नमेंट जिन एरियाज में काम कर रही है, अगर उन एरियाज से गवर्नमेंट बाहर निकल जाए, जिन एरियाज में गवर्नमेंट को मान लीजिए लॉस हो रहा है, किसी पीएसयू में गवर्नमेंट को लॉस हो रहा है, तो गवर्नमेंट क्या करती है, उन पीएसयू में डिसइन्वेस्टमेंट कर देती है या उनको बेच देती है ताकि उनमें से बाहर निकल जाए और प्राइवेट जो कंपनीज हैं वो उनको हैंडल करें, उनको लॉस मेकिंग से प्रॉफिट मेकिंग में लेके आए और गवर्नमेंट को भी प्रॉफिट हो जाए उस चीज को बेच के। तो जिस एरिया में गवर्नमेंट अच्छा नहीं कर पा रही उससे उसको विड्रॉ कर ले ताकि कम से कम डेफिसिट तो ना हो ना, ठीक है। नेक्स्ट इज स्टेप्स कौन से हैं, दूसरे स्टेप्स कौन से हैं फिस्कल कंसोलिडेशन के, कि एक्सपेंडिचर को कम किया जाए। एक्सपेंडिचर को कम कैसे कर सकते हैं कि सैलरीज पेंशन और पीएफ को इनके बर्डन को कम किया जाए, ठीक है। सैलरीज कम कैसे होंगी, या तो हम लोगों को कम लेके आए, या हम उस प्रोसेस को ही मोर एफिशिएंट बना दें, या हम टेक्नोलॉजी का यूज लेके, जो काम मान लीजिए 10 बंदे लेकर रहे थे पहले, उनको 10 को सैलरी प्रोवाइड कर रहे थे हम टेक्नोलॉजी की हेल्प से, अब वो काम 2 बंदे कर रहे हैं, मशीनरी को यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो इससे सैलरीज भी कम होंगी, रिसोर्सेज भी कम लगेंगे उनको, आफ्टर रिटायरमेंट पेंशन भी कम देनी पड़ेगी, तो काफी चीजें जो है जिसके थ्रू ऐसी चीजें हो सकती है। दूसरा, सब्सिडीज कम कर दें, ठीक है, मोर एफिशिएंट बना दिया जाए, ठीक है। गवर्नमेंट जो है पुअर फैमिलीज, जो बिलो पॉवर्टी लाइन पीपल रहते हैं, उन्हीं को ज्यादा सब्सिडी प्रोवाइड करती है, अगर उनके ऊपर काम करके उनकी पॉवर्टी को दूर किया जा सके तो सब्सिडी भी कम होगी ऑलरेडी, ठीक है। तीसरा, इंटरेस्ट का बर्डन जो गवर्नमेंट पे आ रहा है उसको कम किया जाए। जब गवर्नमेंट लोन ले रही है किसी ऑर्गेनाइजेशन से, उसको जो है इंटरेस्ट भी तो प्रोवाइड करना पड़ेगा। कोशिश की जाए कि लेसर से लेसर बोरोइंग हो, कम से कम बोरोइंग हो, ठीक है, या जो डेट ले रखा है, लोन ले रखा है, उसकी प्री पेमेंट कर दी जाए। काफी तरीके हैं जो इंटरेस्ट पेमेंट को कम करने गए, मान लीजिए चीपर से चीपर लोन देखा जाए, ठीक है, एक्सटर्नल जो ग्रांट्स हैं उसकी हेल्प ले ली जाए, ठीक है। डिफेंस पे दोस्तों कम खर्चा की कर किया जा सके, डिफेंस पे काफी खर्चा होता है इंडिया का। डिफेंस पे कम खर्चा क्यों होता है, क्योंकि पाकिस्तान और चाइना जो है हमारी बॉर्डर्स हैं, ये दोनों जो कंट्रीज हैं वो थोड़ा इंडिया के खिलाफ है, तो अगर इनके साथ रिलेशन सुधरेंगे हमारे, तो हमारा डिफेंस पे थोड़ा खर्चा भी कम होगा, ठीक है। बट ये थोड़ा सा डिफेंस वाला थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, इससे मुझे नहीं लगता पर्सनली कि हमारा फिस्कल कंसोलिडेशन हो सकता है, ठीक है, क्योंकि हर कंट्री जो है अपनी सिक्योरिटी चाहती है, ठीक है। नेक्स्ट इज बजटरी सपोर्ट्स टू लॉस मेकिंग पीएसयूज। सो लॉस मेकिंग पीएसयूज है, उनको बजटरी सपोर्ट्स प्रोवाइड किया जाए। लॉस मेकिंग क्यों है, उनको ध्यान में दिया जाए कि मशीनरी वहां पर दिक्कत है, रिसोर्सेज दिक्कत है, ठीक है, मार्केटिंग अच्छे से नहीं हो पा रही है, तो उनको बजटरी सपोर्ट्स करके, सपोर्ट दे के इन चीजों को दूर किया जाए। नेक्स्ट वन इज एक्सपेंडिचर रिफॉर्म स्टार्टेड बाय गवर्नमेंट इन डिफरेंट एरियाज एंड डिपार्टमेंट। तो डिफरेंट एरियाज में, डिफरेंट सेक्टर्स में जो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर कर रही है उसमें रिफॉर्म लेके आया जाए, ठीक है, उसमें ट्रांसपेरेंसी एफिशिएंसी लेके आई जाए, ताकि जो एक्सपेंडिचर्स हो रहे हैं उनको मिनिमल किया जाए, उनको थोड़ा कम किया जाए, ठीक है। नेक्स्ट इज जनरल सर्विसेज। जनरल सर्विसेज लाइक जो पावर गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है, जो हेल्थ से रिलेटेड, एजुकेशन से रिलेटेड सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, ठीक है, रेलवेज का जो प्रोवाइड कर रही है, अब रेलवेज को मोर एफिशिएंट करेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल डीजल की जगह हम रेलवे में हम जो है इलेक्ट्रिसिटी को यूज करें, ग्रीन एनर्जी को यूज करें, तो जो है हमारे एक्सपेंडिचर जो है जनरल सर्विसेज पे काफी कम किया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट इज जो हम इनको सब्सिडी भी प्रोवाइड कर रहे हैं ना, देखिए रेलवे में जो है बुजुर्गों को सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है, तो वो सब्सिडी पे भी ध्यान दिया जा सकता है, ठीक है, और सिलेंडर पे जो सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है उस पर भी ध्यान दिया जा सकता है। तो काफी चीजें जनरल सर्विसेज जो है गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है, उन पर ध्यान दिया जा सकता है। नेक्स्ट इज पोस्टल डेफिसिट। ये जो पोस्ट ऑफिसेज होते हैं, जो पहले काफी लॉस मेकिंग थे हमारे, अब उनको क्या किया गवर्नमेंट ने, उनको एक टाइप से बैंक बना दिया कि आप जो है सर्विसेज जो है पोस्टल पोस्ट ऑफिसेज की सर्विसेज अपनी सेविंग्स के लिए भी ले सकते हैं, तो ये थोड़ा सा लॉस मेकिंग से अब प्रॉफिट मेकिंग की तरफ बढ़ रहे हैं, तो इन पोस्टल डेफिसिट को भी कम किया गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट इज हायर एजुकेशन डिक्लेयर नॉन प्रायोरिटी सेक्टर, फीस ऑफ इंस्टीट्यूशन ऑफ पोस्ट कोर्सेज रिवाइज अप। सो पहले क्या था, आईआईटीज में जो आईआईटी, ये जो हायर इंस्टीट्यूशन आईआईटी आईएम, इनकी सैल इनकी जो फीस थी ना दोस्तों, की काफी कम थी। मेरे ख्याल से कुछ ही लाख की थी या कुछ ही 1000 रुपए की थी, बट अब जो है मान लीजिए आप आईआईएम में एमबीए करने जाएं तो आपकी फीस अराउंड एंड अराउंड 25 लाख के अराउंड है। तो जो हायर एजुकेशन जो पहले नॉन प्रायोरिटी सेक्टर था, सॉरी प्रायोरिटी सेक्टर था, उसको नॉन प्रायोरिटी सेक्टर डिक्लेयर कर दिया, और उनकी फीस जो है इनको रिवाइज करके इनको अपवर्ड कर दिया। तो ये काफी चीजें, इसके अलावा भी काफी चीजें हैं जो गवर्नमेंट कर सकती है फिस्कल कंसोलिडेशन, ठीक है। तो एक्सपेंडिचर को कम कर दिया। अब दूसरा तरीका क्या था कि हम हमारी रेवेन्यूज को इंक्रीज करें। रेवेन्यू को इंक्रीज कैसे करेंगे दोस्तों, रेवेन्यू को इंक्रीज करने का तरीका है कि हमारे टैक्सेस को इंक्रीज किया जाए, ठीक है, डायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स जो भी लगा रहे हैं उसको इंक्रीज किया जाए।
बट इसका जो ध्यान सीधा जो इनडायरेक्ट टैक्स का जो दिक्कत ये है कि इनडायरेक्ट टैक्स का जो सीधा बर्डन जो है ना वो सभी लोगों पे इक्वली जा रहा है। डायरेक्ट टैक्सेस का तो वो है कि प्रोग्रेसिवली जा रहा है, जिसकी ज्यादा इनकम है उसको ज्यादा पे करना पड़ेगा। बट इनडायरेक्ट टैक्स जो है एक जो चीज है, फॉर एग्जाम्पल मैं मार्केट से मैगी लेने जा रहा हूँ, ठीक है, या एक तो मैं लेने जा रहा हूँ, ठीक है, या एक तो पुअर पीपल लेने जा रहे हैं, एक अमीर लोग लेने जा रहे हैं, तो दोनों को जो इनडायरेक्ट टैक्स लगने वाला है सेम ही लगने वाला है। तो टैक्स में रिफॉर्म लेके आए, बट कोशिश की जाए कि डायरेक्ट टैक्स में ज्यादा रिफॉर्म लेके आए। और जो एक एक नीचे तबके के लोग हैं, मीडियम लोअर मीडियम क्लास के पीपल हैं, मीडियम क्लास के पीपल हैं या बिलो दैट, ठीक है, उनके ऊपर जो डायरेक्ट टैक्स है उनको थोड़ा सा और रिफॉर्म किया जाए, ठीक है, और अपर जो क्लासेस के पीपल हैं उन पर थोड़ा ज्यादा टैक्स लगा दिया जाए, तो क्या होगा, रेवेन्यू ज्यादा हो सकती है। नेक्स्ट इज पीएसयू टू बी डिस इन्वेस्टेड एंड इवन प्राइवेटाइज। सो पीएसयू उसको डिस इन्वेस्ट करके गवर्नमेंट की इनकम हो सकती है, बट दैट इज वन टाइम इनकम, ठीक है। नेक्स्ट इज सरप्लस फॉरेक्स रिजर्व टू बी यूज इन एक्सटर्नल लैंडिंग। सो जो भी गवर्नमेंट के फॉरेक्स रिजर्व हैं जो अभी अराउंड 600 बिलियन डॉलर अराउंड चल रहे हैं गवर्नमेंट के, उनको गवर्नमेंट जो है एक्सटर्नल लैंडिंग के लिए प्रोवाइड कर देता है, ताकि जहां से गवर्नमेंट को जो है इंटरेस्ट इनकम मिल सके, लोन प्रोवाइड करेगी फॉरेन सेक्टर्स को, तो इनको इसको इनकम मिल सकती है, इन्वेस्ट कर सकती है फॉरेन सेक्टर्स में, कंपनीज में, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स में, वहां से जो है गवर्नमेंट को इनकम हो जाएगी। सो काफी तरीके हैं जो गवर्नमेंट यूज कर सकती है टू मूव टुवर्ड्स द फिस्कल कंसोलिडेशन। क्लियर है दोस्तों? चलिए, सो दैट्स ऑल फ्रॉम माई साइड, होप यू हैव लाइक दिस लेक्चर। आज जो है आपका लेक्चर नंबर 4, फर्स्ट लेक्चर इंट्रोडक्शन टू इकोनॉमी, सेकंड लेक्चर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, थर्ड इज मॉनेटरी पॉलिसी, फोर्थ इज फिस्कल पॉलिसी। तो आज जो दोस्तों आपका फिस्कल पॉलिसी चैप्टर नंबर 4, फिस्कल पॉलिसी का चैप्टर जो है वो आपका कंप्लीट हो चुका है। आपके आज तक जो है 4 चैप्टर, 1, 2, 3, 4, इंट्रोडक्शन, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, मॉनेटरी पॉलिसी एंड फिस्कल पॉलिसी, 4 चैप्टर जो है आपके कंप्लीट हो चुके हैं। ये सही सिलेबस के, ये जो सारे के सारे चैप्टर हैं दोस्तों, ये आपके सारे कॉन्सेप्चुअल चैप्टर हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जो है इन चैप्टर्स को है डिटेल में पढ़िए, ठीक है दोस्तों? अगर आपको कोई भी क्वेरी है, यू कैन ऑलवेज मेल अस एट info@mentorspace.in, ठीक है दोस्तों? मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहूंगा कि दोस्तों हमने एक कोर्स लॉन्च कर रखा है आपके नाबार्ड ग्रेडेड 2023 एग्जाम के लिए, दैट इज टू द पॉइंट कोर्स, ठीक है? तो आप जो है उस कोर्स में अगर हम लोग एनरोल करना चाहते हैं, उस कोर्स की डिटेल्स पढ़ना चाहते हैं, तो उस कोर्स का जो लिंक है वो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। दूसरा, आप जो है हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए, क्योंकि वहां पे हम आपको काफी इन्फॉर्मेशन एज वेल एज कंटेंट प्रोवाइड करते रहते हैं, ठीक है? अगर आप मुझसे डायरेक्टली कंटेक्ट करना चाहते हैं तो यू कैन ऑलवेज व्हाट्सएप मी एट 9782724139, और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो आप हमें जरूर मेल कीजिए एट info@mentorspace.in, ठीक है? हम आपसे जो है जरूर बात करेंगे, ठीक है? चलिए, तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। टिल देन प्रिपेयर हार्ड।